अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ ज़ैर फ्रॉम एस टेक एंड वेलकम बैक टू अनदर पीसी बिल्ड वीडियो। आज की जो पीसी बिल्ड है ये 3 लाख रुपए का एक पीसी है जो हम अपने कस्टमर के लिए असेंबल करने लगे हैं इस टाइम पे। उससे पहले असेंबलिंग के प्रोसेस में जाने से पहले लेट्स टॉक अबाउट समथिंग। एक डिफरेंस आप लोगों को फील हो रहा होगा, दैट इज़ द माइक्रोफोन। वी हैव नाउ फाइनली शिफ्टेड फ्रॉम द annoying collar mic. The quality on this one is just amazing. अब जो PC की जहाँ तक बात है, इसके अंदर कंपोनेंट्स की बात करते हैं। सबसे पहले जो इसके अंदर प्रोसेसर यूज़ हो रहा है, वी आर यूजिंग Ryzen 55600X, जो कि इनको पड़ा है 40,500 रुपये का। 5600X यूज़ करने की वजह यह है कि जो आपको इंटेल की इसका काउंटर पार्ट मिलता है, दैट इज़ द i5-12400, बट 12400 के जो मदरबोर्ड्स हैं एंड जो उसकी इट्सल्फ प्रोसेसर की प्राइस है वो इस टाइम स्काई रॉकेटिंग। सो कंपेयर टू दैट दिस इज़ अ गुड ऑप्शन, बिकॉज इसका जो मदरबोर्ड है आपको ये 24-25 हज़ार रुपये में B550M Aorus Elite मिल जाता है। ब्रांड न्यू बॉक्स पैक, 4 रैम स्लॉट्स के साथ होता है, nvme स्लॉट्स मिलती हैं जो आपको इसमें फ़ीचर्स मिल रही हैं, जो आपको ओवरऑल इसकी क्वालिटी इट्स रियली गुड। इसी के कंपैरिजन में अगर हम इंटेल में देखें तो इंटेल में आपको यही सेम बोर्ड 35-40 हज़ार रुपये की रेंज में जाए। सो इसलिए दिस इज़ वन ऑफ द रीज़न कि आप लो बजट में रहते हुए वही सेम परफॉर्मेंस एक्सपीरियंस कर सकते हैं। नाउ इन दिस पीसी बिल्ड अगर रैम्स की बात करें तो वी आर यूजिंग द Corsair PRO RGB रैम्स। दीज आर 16 GB 3600 MHz रैम्स और क्वालिटी इज़ ऑब्वियसली प्रीटी गुड ऑन दिस वन। और साथ में RGB भी इसका काफ़ी अच्छा आपको एक्सपीरियंस मिलेगा इसमें। इसके अलावा जो कस्टमर ने nvme की प्रेफरेंस की है, दैट इज़ द Kingston Nv1 500 GB budget nvme इसके अंदर it has a good read and write, so a good option in you can say 10,000 rupees budget. Now similarly the hard drive the customer has chosen is this one, the Seagate Barracuda 1 TB. This costed them somewhere around 6,500 rupees. Brand new hard drive है ये, 1 year local warranty के साथ हम प्रोवाइड करें कस्टमर को। इसके बाद the main highlight of the day, the graphics card. We are using, wait, I have to be careful. We are using Inno3d का 3070 Ti X3। ये इनको पड़ा है 1,60,000 रुपये का। ट्राई फैन में 1,60,000 में अमेजिंग ऑप्शन। यू कांट फाइंड अनदर गुड वेरिएंट ऑफ द कार्ड इन 160K एट दिस टाइम in Pakistan. So एक अच्छा ऑप्शन है। एंड आई कम्प्लीटली फॉरगॉट अबाउट द एयर कूलर दैट वी आर यूजिंग। इट्स द Coolermaster Hyper 212 Turbo ARGB ड्यूल फैन एयर कूलर है और एक अच्छा ऑप्शन है इस प्रोसेसर को कूल डाउन करने के लिए। इट्स गोना ईजीली वर्क ऑन दिस पीसी। इसके अलावा जो पावर सप्लाई हम इसमें यूज़ कर रहे हैं, Deepcool की PQ750M यूज़ करें, 80+ गोल्ड है, फुली मॉड्यूलर है। इस बजट के अंदर अ वेरी गुड ऑप्शन 80+ गोल्ड एफिशिएंसी के साथ आपको मिलती है। मसला ये है कि इस टाइम पे Corsair हो जाए, XPG हो जाए, 2-3 मेजर ब्रांड्स और हैं, दे आर कम्प्लीटली आउट ऑफ स्टॉक। सो वी हैव नो अल्टरनेट्स एट द मोमेंट। सो इस वजह से वी आर यूजिंग द Deepcool। हमने इसको ट्राई किया, वी गेव इट अ ट्राई, हमने इसको एक्सपीरियंस किया, यूज़र्स के एक्सपीरियंस से बता रहे हैं, टेस्ट करके बता रहे हैं। इट्स अ गुड ऑप्शन, आपको प्रॉब्लम नहीं देगी ये पावर सप्लाई। ये सारे कंपोनेंट्स तो हमने डिस्कस कर ही लिए। नाउ वी आर गोना टॉक अबाउट द केस। इसमें हम यूज़ करें Deepcool का Matrexx 50। आप लोग भी सोच रहे होंगे बार बार Deepcool आ जाता है। आई विल ट्राई टू ब्रिंग अ न्यू केस नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह। और इसके अंदर जो है Deepcool Matrexx 50 हम यूज़ कर रहे हैं। इसमें 4 RGB फैंस आपको कंपनी देती है, 3 फ्रंट के ऊपर आपको मिल रहे हैं, 1 बैक पे मिल रहा है। ओवरऑल जो इसकी लुक है इट्स प्रीटी गुड। आपको इसमें जो है क्या नाम है, सिनेमैटिक शॉट्स के अंदर भी इंशाल्लाह आई विल शो इट टू यू गाइस। इसके अलावा इसकी जो RGB है फैंस की, आप इधर ऊपर बटन भी दिया हुआ उन्होंने केस के ऊपर, उससे भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। उसके अलावा यू कैन कंट्रोल द RGB फ्रॉम योर मदरबोर्ड एज वेल। सो लेट्स गेट इनटू द PC बिल्डिंग प्रोसेस नाउ। थैंक यू सो मच एंड आई होप यू स्टिक टिल द एंड। And if you are looking for similar PC builds, you can definitely contact us, or you can also be a part of the SC family. Thank you so much. Exactly.
सो पीसी हमारे पास इस टाइम पे कम्प्लीटली असेंबल हो चुका है। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के ऊपर आते हैं जो कि है पीसी की लुक। सो लेट्स टर्न दिस बीस्ट ऑन एंड सी हाउ गुड इट लुक्स। माशाल्लाह एब्सोल्युटली स्टनिंग लुक इसकी आ रही है इस टाइम पे। फ्रंट से जो है केस की लुक एज यू कैन सी के जो इसकी मेन हाईलाइट है दैट इज़ द 3 फैंस, RGB फैंस हैं। इसकी जितनी भी RGB है वो मदरबोर्ड से कंट्रोलेबल है, उनके सॉफ्टवेयर से। गीगाबाइट का RGB फ्यूजन है इन दिस केस, उससे हम कंट्रोल कर रहे हैं और वहीं से सारी लाइट्स इसकी कंट्रोल हो रही हैं। बाकी जो अंदर से इसके पार्ट्स की लुक है एज यू कैन सी यहाँ पे जो है कंपोनेंट्स आपको 1 बाय 1 बता देता हूँ। सबसे पहले आपका कूलर मास्टर का हाइपर 212 टर्बो ARGB कूलर है, उससे नीचे RTX 3070 Ti लगा हुआ है। ये बैक का फ़ैन है, उसके साथ आपको 4 RGB रैम्स नज़र आ रही होंगी। 2000 Corsair वेंजेंस PRO RGB 32GB 3600 MHz की बीस्ट है। एंड हाँ, ये अभी इन्होंने रिसेंट यहाँ पे आके ही अपग्रेड करवाई हैं टू 32GB। सो लेट्स रैप दिस थिंग अप। इफ़ यू गाइज आर लुकिंग फॉर सिमिलर PC builds you can definitely contact us। आप हमसे रब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम, और you can visit our office in G13 Islamabad। We will definitely accommodate you guys और inshallah you will be satisfied with our service। So yeah, thank you so much for watching the video and until next time, jazakallah khair for watching। Allah Hafiz। راكب الهبل انا بيه مش هفهمك انا جيه فين صاحبتك انا دي شفت ازاي